बच्चों का इम्यून सिस्टम अभी डेवलपिंग स्टेज में होता है, इसलिए उन्हें बार बार कोल्ड और कफ होना कॉमन है। मुझे चाहिए था कोई इफ़ेक्टिव सॉल्यूशन, तभी मुझे मिला बेबी ऑरिगेनो का सीटोपलादी चूर्ना, जिसमें है पीपली, तुआक और शर्करा जैसे पावरफुल हर्ब्स। इससे ना सिर्फ कोल्ड और सोर थ्रोट में रिलीफ मिलता है, बल्कि ब्रीदिंग ईजी होती है और इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग होती है, वो भी बिना किसी केमिकल्स के। मैं इसे हनी के साथ मिक्स करके मील्स के बाद दे देती हूँ। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है, इसलिए बच्चे इसको इजीली ले भी लेते हैं। आप इसे बेबी ऑर्गेनो की वेबसाइट से परचेज़ कर सकते हो और बेबी ऑर्गेनो का सीटोपलादी चूर्ना अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट और ब्लिंकिट पर भी अवेलेबल है।